एक बार पुनः लाइनअप होते हुए क्लास 3 और 4 के स्टूडेंट अपने डायरेक्शन को बदलते हुए, और इस बार रेफरी है अजय सर। टग ऑफ वार का खेल स्टार्ट नाउ। बहुत बढ़िया खींचते हुए एक दूसरे को क्लास 4 के बच्चे खींचते चले जा रहे हैं, और क्लास 3 के बच्चे बहुत ही जोशों के साथ क्लास 4 को अपनी तरफ खींच रहे हैं, और क्लास 4 पुनः वापसी करते हुए क्लास 3 के बच्चों को अपने डायरेक्शन में खींच रहे हैं। बहुत बढ़िया एक बार पुनः क्लास 3 के बच्चे क्लास 4 को पछाड़ते हुए बहुत बढ़िया लाइन को क्रॉस करने में सिर्फ हम बहुत कम समय हो। बहुत बढ़िया खींचो बढ़िया से क्लास 3 वाले खींचे। क्लास 3 के बच्चे क्लास 4 को बुरी तरह से पछाड़ते हुए, क्लास 4 वाले जोश दिखाओ और तेजी से खींचो। बहुत बढ़िया क्लास 4 के बच्चे वापस आते हुए अपने परफॉर्मेंस में वापस आते हुए बहुत बढ़िया खींचो और एक दूसरे के जमाने को फिर क्लास 3 के बच्चे क्लास 4 वाले को अपनी तरफ ले जाते हुए। हमको तो लग रहा है कि बैलेंस बना हुआ है। एक बार पुनः क्लास 4 के बच्चे